काली में से है हाँ दो भजिया हाँ रोली कमरी हाँ रोटी अस्सलामुअलैकुम जी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर कैसे होंगे। ईद मुबारक आप सब लोगों को। ईद की खुशियाँ ढेरों ढेर आप सबको बहुत बहुत मुबारक हों। तो आज है ईद का दिन और अब्बा जान जो हैं वो ईद पढ़कर आ भी चुके हैं और हम लोगों ने खीर भी बनाई है। तो सुबह सुबह जो है ना वो मीठा चल रहा है। अम्मी जान की भी ईदी आ गई थी और हमारी भी ईदियाँ आ चुकी हैं, यानी हमें अम्मी अब्बू जो है ना वो ईद देते हैं। तो मेरी सिस्टर जो है ना वो भी इस बार पाकिस्तान आई हुई है, उनके बच्चे भी। तो इसलिए इस बार जो है ना ईद की बहुत ज़्यादा हमें खुशी है क्योंकि हम सब जो है एक साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ज़ाहिरा खान भी बहुत खुश हो रही है। ईद मुबारक बोलो। ज़ाहिरा को तो भी पता ही नहीं है। क्या करो, खाओ खाओ। मैं अच्छी बच्ची हूँ। हाँ जी, तो ईद वाले कपड़े जो है ना मैंने शॉपर में डालकर बाहर रख लिए हैं। ये कपड़े मैंने आप लोग के साथ पहले शेयर नहीं किए थे, आप लोगों को मैंने नहीं दिखाए थे। तो अभी जो है ना मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। हाँ जी, तो ये हैं ज़ाहिरा खान के कपड़े। ये फ़्रॉक है ज़ाहिरा खान की, ये है पिंक कलर की फ़्रॉक और उसमें है फूल। इसके साथ जो है ना शलवार भी है। तो और ये है कमीज़ में जो आप ये शलवार है और ये जो कमीज़ अभी मैं दिखा रही हूँ ना ये है उमाइज़ा खान का कमीज़ रेड कलर का। इनके साथ काफ़ी ज़्यादा कपड़ा भी बच गया है, मैंने कहा कि खुद जो है ना मैं सिलाई कर लूँगी। हाँ जी, और ये हैं जी मेरे कपड़े एक जैसे दोनों हैं। शलवार कमीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं एक जैसे कपड़े, लेकिन मैं ना तो पहले ट्राई नहीं किए तो अभी जो है ना मैंने सिलवा लिए हैं। अभी देखते हैं कि मैं कौन से कपड़े पहनती हूँ। ये है मोहम्मद हुसैन के कपड़े, इन पे तो कोई प्रिंट नहीं है, ज़ाहिर ये सादे ही होंगे कॉटन के। अभी जो है ना इन सब के कपड़े चेंज करते हैं, इनको तैयार करते हैं और अभी जो है ना ईद मनाते हैं कपड़े पहनकर। कहीं जाना तो होता नहीं है ईद के दिन, हम लोग जो है ना घर में ही ईद मनाते हैं। वैसे जो है ना रिश्तेदार ज़्यादा करीब इतने नहीं हैं कि हम लोग जो है ना रिश्तेदारों के घर जाएं। जब हमारी दादी जान जिंदा थी तब हम जो है ना छोटे थे तो तब हम कपड़े पहनते थे और फ़ौरन जो है ना दादी जान के घर जाते थे, दादी को दिखाते थे अपने कपड़े जो हैं चूड़ियाँ वगैरह। और इधर जो है ना ज़ाहिरा खान उसकी भी चूड़ियाँ आई हुई हैं 2 सेट। तो उमाइज़ा इसको पहनाने की कोशिश कर रही है लेकिन उमाइज़ा को तो अपनी चूड़ियाँ नहीं पहनने आती, इसकी कैसे आएंगी। आज का दिन बहुत ही ख़ास होने वाला है, बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आप लोगों ने मेरी वीडियो पे बने रहना है और मेरी फुल वीडियो जो है ना आपने वॉच करनी है। और ईद का दिन हम कैसे मनाते हैं आप लोगों ने भी ये देखना है। अभी जो है मैं ज़ाहिरा खान को चूड़ियाँ पहना रही हूँ और उसके हाथ की चूड़ियाँ हैं और बहुत जो है ना माशाल्लाह से प्यारी लग रही हैं। आपको जो है ना मैं चूड़ियाँ डालकर इसको दिखाती हूँ कि कैसे लग रही हैं चूड़ियाँ। ज़ाहिरा खान को चूड़ियाँ पहनाना बहुत ही मुश्किल काम है क्योंकि छोटी बच्ची है तो उसको नहीं पता है कि मुझे चूड़ियाँ डाल रही है या नहीं। बार बार वो अपना हाथ खींच लेती है और मुझे अपना हाथ नहीं देती है ताकि मैं उसे चूड़ियाँ पहनाने दूँ। बस जो है ना वो अपनी खेल में मगन है। वो कहती है मुझे चूड़ियाँ पकड़ा दो और मैं जो है ना इनको फेर दूँ। हाँ जी, तो बिल आखिर जो है ना मैंने इसको चूड़ियाँ पहना रही हैं और अभी इसने हाथों में चूड़ियाँ डाल दी हैं कि देखें ये सूट के साथ जो है ना मैच हो रही हैं कुछ, और कुछ जो है ना फूलों के साथ मैच हो रही हैं। बस इसी तरह रंग बिरंगी चूड़ियाँ हैं और उसको इतनी को खुशी चढ़ी है जो उसको बहुत ही जज्बा चढ़ गया है ज़ाहिरा खान को। हाँ जी, तो यहाँ पे सब बच्चों ने कपड़े पहन लिए हैं और बस जो है ना तैयार होकर खड़े हुए हैं। वो अब जो है ना फाइनल लुक सब की मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मोहम्मद हुसैन है, इसने जो सूट मैंने आपको दिखाया था वो नहीं पहना और फिर जो है ना ब्लैक पहन लिया है। यह है जी मेरा भांजा, तो बहुत खुश है। यह है उमाइज़ा खान।
बहुत इंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पे जी ज़ाहिरा ख़ान जो है ना टेबल के पे इसको बिठाया और इतनी को खुश हो रही है टेबल के ऊपर बैठकर। और ये है मेरा छोटू सा भांजा, पहले नंबर वाले भांजे से दूसरे नंबर वाला भांजा, मतलब छोटा भांजा है मेरा। तो ये इतना जो है ना तैयार होके खड़ा है जोगल्स पहन के। और देखना हाँ जी, बच्चों ने तो कपड़े पहन लिए हैं, लेकिन अभी हमने ना गोश्त बनाना है, हमने मुर्गी ज़बह करनी है, देसी मुर्गी। तो अभी उसको पकड़ते हैं। देसी मुर्गी बहुत तेज़ है, हमने अंदर उसको कैद किया है। वहाँ से जो है ना वो उड़ गई है ऊपर, बिल्कुल मेरी पहुँच से भी ऊपर चली गई है। इसमें से देखते हैं ये वाली है मुर्गी। अब तो वो ना इसको पता चल गया ना, तो ये तेज़ तेज़ अब दौड़ती हैं। परिंदा ही है इसलिए। हाँ जी, तो अब्बा जान ने छुरी को तेज़ कर लिया और इधर जो है ना इसी कोठड़ी में हमारी जो है ना मुर्गी, हमने उसको कैद किया हुआ है। तो अभी जो है ना अम्मी जान उसको पकड़ रही हैं मुर्गी को ज़िबा करने के लिए। अंडा तो नहीं देंगे, नहीं कोई नहीं देंगे। हाँ जी, तो अभी जो है ना इसको ज़बा करते हैं। अब्बा जान जो है ना अम्मा जान इसको लेकर ना ज़बा करने लगे हैं। तो ये जो है ना गंजी मुर्गी है। ये बड़ी लगड़ी है। निकल गया विक्टो। मेरे कुत्ता भी आया बैठा। अभी जो है मुर्गी का गोश्त बन रहा है। आज हर कोई अपने प्यारों को मिलने के लिए जा रहा है, क्योंकि ईद का दिन है। तो जिसका भी जो रिश्तेदार कहीं दूर है कहीं पास है, तो हर कोई जो है जा रहे हैं। कुछ लोग जो है ना बच्चों को फिराने के लिए जा रहे हैं। और ये जो है ना गधी आ रही है। हाँ जी, तो क्यारी से जो है ना मैंने लहसुन लिया है, क्योंकि हमारा लहसुन सूख गया था, खुशक हो गया था। हाँ जी, तो अम्मी लोग जो है ना अभी मुर्गी ज़िबा कर रहे हैं और मैं ये लाई हूँ लहसुन, क्योंकि हमारा जो लहसुन है ना वो सारा पड़ा मर गया था। इसका भी एक टाइम होता है, फिर जो है ना ये ख़त्म हो जाता है। अभी रखते हैं और अभी जो है ना मुर्गी ज़िबा हो रही है और उसका गोश्त आएगा तो फिर जो है ना पकाने की तैयारी करते हैं। ज़ाहिरा खान ने प्यारी प्यारी चूड़ियाँ भी पहनी है और इतना शोर कर रही है। ईद मुबारक ही बोल दो। भूख लगी है? अच्छा, खड़े होना है, हो जाओ, खड़ी हो जाओ, खड़ी हो जाओ। हाँ, हो गिर गई। बच्चे लायक लगा बंदा। हाँ जी, तो इधर गोश्त काट रहा है और इधर अम्मा जी अंदर आ चुकी हैं, गोश्त काट रही हैं। और मैं जो है ना मसाला बनाकर उसमें मैंने डाल दिया है गोश्त। अभी इसको भूनते हैं। जब कोई काम होता है तो ज़ाहिरा खान बहुत ही बेसुकून ना कर देती है। इसको सुकून नहीं आता है और दूसरे बंदे को भी परेशान कर लेती है रो कर। ये लेग पीस मोरा का लेग पीस भी ये सब तैयार होगा तो बहुत ही ज़बरदस्त।
हाँ जी, अभी तक मैंने कपड़े तो नहीं डाले क्योंकि मैं कुकिंग कर रही हूँ। आज का दिन मेरा बहुत बिजी गुजर रहा है। मेरी जो सिस्टर है ना, वो मेरी दूसरी जो है ना बड़ी सिस्टर हमारी बड़ी आपी, उनके घर गई हैं और साथ जो है ना ज़ाहिरा उमाइस अभी गई है। ज़ाहिरा तो अभी छोटी है, वो तो मेरे बगैर कहीं जा नहीं सकती। तो मैं अभी जो है ना सालन ही बना रही हूँ। हाँ जी, तो अभी जो है ना मैंने इसको पानी लगा दिया है। इसके कपड़े जो है ना हमने चेंज किए हैं क्योंकि इसके कपड़े जो है ना इतने ख़राब किए थे। ये चूड़ियाँ पहन के बैठा हुआ है बंदा। क्या दिखाना? हमारा सालन भी तैयार हो गया है। उमायदा खान भी वापस आ गई है और अम्मी जान जो है ना वो रोटी बना रही है और उमायदा खान वहाँ की बातें बता रही हैं कि उन्होंने क्या बनाया था खाला लोगों ने, और हम जो है ना अभी खाने लगे हैं खाना। ये हैं बोटियाँ, देसी मुर्ग की बोटियाँ। तो बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। ये है रंग बिरंगी सेवइयाँ, यानी हम इसको सेवियाँ बोलते हैं। सेवियाँ बहुत ज़बरदस्त हैं, इनका तो जायका बहुत ही अच्छा होता है। ये रंग बिरंगी सेवइयाँ बच्चों के लिए तो क्या, मुझे तो ख़ुद बहुत अच्छी लगती हैं, आप सबको भी अच्छी लगती होंगी। हमने खीर भी बनाई थी और अभी भी पड़ी हुई है, और फिर जो है ना हमने सेवइयाँ भी बनाई हैं। देखें जी कितना प्यारा मंजर है, कितना प्यारा मौसम है। और अब्बा जी जो हैं वो आकर लकड़ियाँ बना रहे हैं। हाँ जी, तो अभी हो चुका है शाम का टाइम। आज जो है ना मैं कपड़े बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकी। ईद का दिन था क्योंकि मेरी जो बेटी है ना इसकी तबीयत ख़राब है, उसको बुखार हो गया था, तो इसलिए जो है ना काफ़ी मसरूफ़ी टाइम गुजरा और ये रोती रही और मैं फिर इसे उठा कर फिरती रही। कुछ खाया पिया और कुछ इसको खिलाया, बस फिर ऐसे ही टाइम गुजर गया। अभी हो चुकी है शाम, शाम का टाइम है और शाम की अज़ानें हो रही हैं। तो अभी जो है ना अम्मी जान नमाज़ पढ़ रही हैं और खाना वगैरह तो आज सारा दिन जो है ना वही सिलसिला लगा रहा खाने पीने का। तो अभी भी खाना पड़ा हुआ है और अभी जो है ना शाम की रोटी वगैरह बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी बस अजानों की आवाज़ें हैं और चिड़ियों की आवाज़ें हैं। एक मुर्गी आज हमने पकड़ने की कोशिश की थी और वो जो है ना वो भाग गई थी, और अभी भी जब भी वो मुझे देखती है वो फ़ौरन भाग जाती है। वो समझती है कि मुझे अभी पकड़ने वाले हैं। बस जिसका टाइम था वो ज़बा हो गई और जन्नत में भी पहुंच गई, ये जो है ना रह गई। हाँ जी, तो ये है हमारा बरामदा और इधर अभी जो है ना चारा आ गया है भैंसों का। यहाँ मुर्गियाँ भी आ चुके हैं, बकरियाँ भी आ चुकी हैं, सभी अपनी खुराक की तलाश में हैं। और इधर गोरा भी खड़ा हुआ है। अब्बा जान जो है ना वो उतार रहे हैं चारा रेडी से, और इधर भैंसें आपस में टकरे मार रही हैं कि जल्दी जल्दी हमारा खाना हमें दो। इन्होंने तो सारी जो है ना खुरलियाँ इसको चट कर रखा है, कुछ भी जो है ना चारा नहीं है खुरली में, सारा चारा इन्होंने ख़त्म कर रखा है। इतनी शदीद इसको भूख लगी हुई है। हाँ जी, और इधर जो है ना हमारे कबूतर, इन्होंने बच्चे दिए हुए हैं, निकाले हुए हैं बच्चे अंडों में से, और उधर ये ना इनकी हिफाजत के लिए बैठे हुए हैं। एक बार एक कबूतर जाता है, दाने लाता है, कीड़े पतंगे, और जब फिर दूसरा जाता है। अच्छा, और ये जो हमारा है ना माल डंगर वाला बरामदा, इसके ऊपर जो है ना मट्टी लगी हुई है। बाकी जो है हमारा घर उसके ऊपर कहीं भी मट्टी वगैरह नहीं लगी हुई। छत के ऊपर हमने ना उसको पक्का करवाया हुआ है ताकि जब बारिशें आए ना तो मसला ना बने। बस ये जो है ना एक कच्चा है डंगरों के लिए। तो पिछली बार जब यहाँ पे कबूतरों ने बच्चे निकाले थे ना, तो हमने जब इसके ऊपर लिपवाई की थी ना मट्टी के साथ, तो वो लोग जो है ना, एक लड़का जो है वो लेकर इसके बच्चे चला गया था कबूतरों के। तो उससे भी पहले जो है ना यहाँ पे बच्चे निकले थे, तो एक कबूतर बेचारा जो है ना गिरा था और मर गया था। इस बार जो है ना इनकी जगह महफूज है, तो यहाँ पे अभी यहाँ पे बच्चे जो है ना इनके निकले हुए हैं और बैठे हुए हैं। और उम्मीद करती हूँ जी आपको हमारा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा और पसंद आया होगा। जिन्होंने फुल वीडियो वॉच की है सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। मेरे तमाम बहन भाई जो भी देश परदेश से मेरे ये वीडियोस देखते हैं, सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और हमेशा खुश रहें, आबाद रहें। नेक्स्ट व्लॉग में आप लोग के साथ मुलाकात होगी इंशाल्लाह।